आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद केक निकलेगा या चॉकलेट? जिनको लगता है इसके अंदर केक निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर चॉकलेट है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में बी लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों ही तो केक था। जिसका जवाब सही तो कमेंट कीजिए।